सितोप्लादी चूर्ण जो कि आयुर्वेद में बताया गया है। तो आइए जानते हैं इसके फायदे। यह पुराने से पुराने कफ रोग को, काश रोग को, श्वास रोग को एंड टीबी रोग को भी ठीक करता है। इसे कैसे लेना है, तो इसे आप पानी के साथ भी ले सकते हैं या फिर घी एंड शहद के साथ ले सकते हैं, या फिर आप सिर्फ शहद के साथ ले सकते हैं। घी और शहद आपको इक्वल अमाउंट में नहीं लेना है, आपको शहद ज़्यादा लेना है एंड घी आपको कम लेना है, क्योंकि अगर आप इक्वल अमाउंट में लेते हैं तो ये जहर की तरह काम करता है। थैंक यू। ऐसे वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।